ہو جائے گا اس لیے میری گفتگو کا متن یا کسی اور تک لے کے جائیں جی آپ نے ابھی ذکر کیا کہ 5 مہینوں 17 ارب روپے کا خسارا اب تو پہلے جو وزیر تھے وہ تو کہہ رہے تھے کہ 1 ملین خسارے سے نکل آئی ہے اب سن لیں میرا پورا سوال تو دوسرا یہ ہے کہ آپ جب آئے کراچی آپ نے راشٹری تاریخی میں بھی کئی چھاپے مارے ہیں اپنے راشٹری دور میں آپ نے کچھ لوگوں کو سسپینڈ بھی کیا تو تھوڑا سا یہ واضح کر دیں کہ ان لوگوں کو سسپینڈ کیوں کیا گیا اور پھر اس کو کس کے کہنے پر یا کس کے دور پر آپ نے ان کو بحال بھی کر دیا ایسی کیا مجبوری تھی پھر بات تو یہ ہے کہ میں نے میرا خیال ایک کو سسپینڈ کیا صرف ایک آدمی کو اس کی ناہنی کی وجہ سے سسپینڈ کیا اور کسی کو بحال نہیں کیا کیا رپورٹنگ ہے دیکھیں ولا تلبس الحق بالباطل وتكتب الحق وانتم تعلمون یہ ہے ہماری ایمان کی پہچان اور ہماری بنیاد ہے آزم سواتی کو جانتے نہیں ہیں اس لیے میڈیا جو باتیں کر رہا ہے نا وہ بڑے بڑے پنڈت جو وہاں بھی بیٹھے ہیں سب نے کچھ مطلب کیا کر اس لیے جناب ذمہ داری سے کہتا ہوں اسی سچائی سے جو میں آیت پڑی ہے ایک آدمی کو سسپینڈ کیا ہے انکوائری ہوگی اس کو باقاعدہ ڈیو پروسیس پوچھا جائے گا کیوں نہیں تھا وجہ کیا تھی اور رات کے اندھیرے کے اندر جو ہے اس کو پھر دوبارہ ہم نے بحال نہیں کیا میں نے پہلے کہہ دیا کہ میڈیا ہماری عمارت کا 5واں ستون ہے میں نے چند پنڈت کی بات کی ہے اس لیے جو ہے اس کو ہمیشہ جب بھی کوئی یہاں پر وزیر ہے مشیر ہے کوئی سیاسی لیڈر ہے تو خدا را اس کی بات کا غلط جو ہے یا منفی اس کی بجائے اس کو مثبت طرف میں لے کے جائیں میڈیا اگر ہمارے اوپر نہیں ہوگا ہمارا احتساب تو وہ نہیں کر سکتا صاحب میڈیا بتا دوں سر آپ نے یہ بتائیے آپ سن رہے ہیں لیکن اگر آپ نے کہا کہ آپ سنان کا تمز میڈیا چینج کریں گے ہمارا انٹرفیئر جو ہے ہماری عزت جو ہے ہمارا مسافر اور ہمارا فیک ہے جس کو ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا اس لیے کہ آپ ادھر سے شروع کرتے ہیں میں ادھر اوپر سے شروع کرتا ہوں کہ جس ملک کے اندر آپ کا رول ہے پچھلے 40-50 یہ ہے وہ بنیاد جس کی وجہ سے نہیں کر سکتے ہیں 40-50 سال سے جو ریلوے جو انگریز بنا کے اتنا بڑا انفراسٹرکچر آپ کو پورے پاکستان کے اندر بنا کے دے گیا اگر وہ 40 ارب ایوریج لاس کرتا ہے تو آپ کیا اپنی کلائنٹیج جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں وہ پیسنجر ہو یا فلائٹ ہو اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری سہولتیں عوام کے لیے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ جس چیز وزارت میں نے کام کیا اگر آپ پوچھ لینا میری پہچان وہ وزارت ہے وہ سیکٹری ہے وہ آفیسر ہے جو میں چھوڑ کے آیا ہوں سائنس ٹیکنالوجی میں چلے گئے کیا کیا ہے کیا خرچہ تھا میں باقاعدہ جہاز کے ذریعے آیا ہوں لیکن اپنا کرایہ دے کے آیا اور میں ریسٹ ہاؤس میں ریلوے پہ رہ رہا ہوں اپنا کرایہ دے رہا ہوں اس میں اس لیے سب سے بڑا منصوبہ ریلوے کا پہلے ساتھی کو دیے تھے 14 دسمبر کو اس کو چلائے تھے 2 دسمبر بھی گئی نومبر بھی گئی اس کے بعد جو ہے سپریم کورٹ کا حکم بھی گیا جو بنگلور سے لے کے نازم آباد تک آیا جہاں پر انفورسمنٹ بھی بلکہ سیوریج کی بڑی بڑی گاڑیاں لگی
पार्टियां बनी सर एक लटकाने वाली बात वजीर आजम आपके वजीर आजम कहते थे मैं लटका दूंगा वो तो हमें आवाम पर लटका रहे हैं और किसी को नहीं लटका रहे हैं बंगालियों ने नहीं कहा वो काम नहीं हो रहा और ये जहां धीरे जो है इस वक्त भी ये सूचते आ रहे जैसे उन्होंने कहा कि प्लेयर छह छह घंटे आठ आठ घंटे लेट है और फिर उसके बाद कंप्यूटर आने के बावजूद किसी स्टेशन पे जो है भीड़ दिखती नहीं है ये सारे निजाम जो है आप कह रहे हैं मैं उससे जहां से आया हूँ ये जहां से जैसे है ऐसा जहां वाला कोई काम रेलवे में भी कर देंगे ये भी अपने ट्रैक पे चढ़ गए बहुत अच्छी बात है लेकिन ये सारी विस्तृत बातें मुझे इंशाल्लाह तआला जो है ठीक करनी है इसलिए मैं कहता हूँ कि मेरा सबसे पहले एहतसाब किया जा रहा है देखा जाए क्या करो मुझे दूसरों के गुनाह के अंदर जो है मेहरबानी करके नहीं पकड़ेंगे आप ये देख रहे हैं कि कितना बड़ा माफिया जो है किस किस ने जमीनों को रिस्क के वसाइल को जो खत्म किया वे मेरे ऑफिसर मेरे दाएं बाएं बैठे हुए कि खुदा का वास्ता है इस मुल्क की जायदाद को इस मुल्क के लिए आप इस्तेमाल करो अपने वेलफेयर के लिए और आवाम के वेलफेयर के लिए इस्तेमाल करो कब तक ये मुल्क पाकिस्तान अपने खजाने से 40 अरब रुपया टैक्स वालों का गरीब का इनडायरेक्ट टैक्स से आपको जो पे करते रहेगा उसके ऊपर अपनी शाह खर्चे भी आप करते रहेंगे मेरी एक चीज पे नजर है जितनी भी इंक्रोचमेंट है मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का मशकूर हूं खासकर कराची के तनाजर से कि उसने बाकायदा तौर पर एक सर्वेलेंस की जबरदस्त किस्म की टीम रखी हुई है मैं उन्हीं की मालूमत से चला था इस इंक्रोचमेंट को छोटा आदमी कोई भी करता मेरी पुलिस मेरे रेलवे के मुलाजमीन और जो मेरे ऊपर बैठा हुआ है ये तीन मिले हुए तो आपकी प्रॉपर्टी के ऊपर कब्जा होता है इसके अलावा कोई नहीं कर सकता बाहर से बहुत बड़ा सर ये है सवाल आज का मेरी अकाउंटेबिलिटी का ये सवाल है कि इस मुल्क के अंदर हमने 18 व्हीलर यहां से चलते हैं ट्रक लेके जाते हैं लेकिन हमने ट्रेन से फ्रेट को जो तबाह कर दिया इसलिए हमारे अंदर से लोग उनके साथ मिले हुए हैं इसको मैंने खत्म करना है ऐसे 11 मिलियन से 11 अरब सालाना से 22 अरब नहीं आएगा मैं अपने अंदर जो माफिया उसको इंशाल्लाह ताला खत्म करूंगा सर ये रिजेकारी नहीं है आप जो है कोई चाय पीते हैं तो मुझे ये बताएं कि आप दूध जो है अपने घर के अंदर क्या बकरी गाय या भैंसे रखते हैं या दूध जो है अवेलेबल है सुन लो मेरी बात आप इसलिए मुझे बेहतर काम करने दें मेरे दिमाग है एंटरप्रेन्योरशिप पे है कौन बेहतर मेरा काम जो है आपके मुसाफर को जल्द अज जल्द टाइम के मुताबिक जो लेके जाना दूसरी जगह आपके फ्रेट को जो है उसी हिसाब से लेके जाना इस वक्त रेलवे को ट्रस्ट नहीं कर रहा और जब मैं सच्ची बात करता हूं तो आप उसका बिल्कुल उल्टा जो है मैं 1974 के अंदर लास्ट टाइम जब मैं रहता था यहां की कराची में हवेलिया से कराची आया था पर अब जब मैं वजीर बना तो मैंने रेलवे देखी इसलिए कि ट्रस्ट नहीं था रेलवे में सफर करना यकीन करें इतना जबरदस्त सहूलत का सफर है लेकिन आम आदमी का ट्रस्ट नहीं कि कब पहुंचेगी और जब मेरे साथ जो सफर कर रहे थे कह रहे थे कि खुदा का वास्ता मिनिस्टर साहब हर वक्त आया करें ताकि ट्रेन टाइम के अगर पंक्चुअलिटी तो नहीं दूंगा आगे बिजनेस नहीं जाएगा हमारा सामान गुम हो जाता है रस्ते से कोर्ट में केसेस है हमारे खिलाफ ये सारी चीजें मेरी नजर है थोड़ा सा मुझे इंशाल्लाह ताला टाइम देंगे स्कूल चलाना मैं फिर कहता हूं अस्पताल चलाना अगर मुझे अपने वर्कर को बेहतर मेडिकल उसकी फैसिलिटी दे सकता हूं उस अस्पताल को बेहतर तौर पर चला सकते हैं आम लोगों के लिए जो मैं नहीं कर सकता आज के कामयाब मॉडल भी नहीं है तो मुझे क्या जरूरत है खुद चलाने की सर,
सर मुझे जरा जो जहाँ पे इस किस्म के बेचेज है ना, जहाँ पे मुश्किल है, उसको मुझे जरा थोड़ा समझने दें। जिस तरह मैंने कहा ना, मेरी कराची की आमद ये आपकी अखबारें और आपका मीडिया इस बात का गवाह होगा कि मैंने कहा है कि नो टाइम, मुझे टाइम इतना नहीं जितना आप पीटीआई की कुमिटी और इमरान खान को नहीं दे रहे कि दो साल और चार महीने में अभी जो एहतसाब करें जिसने 30 साल 40 साल किया है उससे नहीं पूछना। इसलिए मुझे अगर थोड़ा टाइम देंगे, मैंने आपको कहा है कि 11 अरब सालाना से इंशाला 22 अरब से ज्यादा बगैर नई वेगन लेने के, बगैर नई जो है वो कोचेज लेने के इंशाल्लाह ताला मैं फ्रेड को आगे ले जाऊंगा और कोचेज के अंदर जो है जो रेवेन्यू उसको इंप्रूव करूंगा। आपकी जो चोरी थेफ्ट इन कोच में हो रही है खुदा की फजल से खत्म नहीं कर सकता, लेकिन इसको बहुत कम इंशाल्लाह ताला करूंगा। चूंकि तीन ममालिक शामिल है, तीन ममालिक नहीं बल्कि आपके पूरे सेंट्रल और सदरन स्टेट जो है रशियन स्टेट जो शामिल है, बहुत बड़ा ट्रेड बूटेस की वजह से आपका गवादर जो है जो भी प्रॉस्पेक्ट थे ये इंशाल्लाह ताला डबल हो जाएंगे। इसलिए ये मनसूबा हमारे लिए बहुत आम मनसूबा है। इसके लिए रेड बैंक ने हमने अपील की कि 4.5 बिलियन जो है वो दें। आरडी उज्बेकिस्तान में मजार शरीफ तक अपनी लाइन ले आए हैं, ये भी मैं आपको खुशखबरी दूं, उज्बेकिस्तान ने अपना बुनियादी काम कर दिया है। अब मजार शरीफ से काबुल और काबुल से पिशावर में हमने जो है इंशाल्लाह ताला इसको कनेक्ट करना है। और दूसरा ये बताइएगा कि पुलिस जो है वो उसकी तादाद जो है बहुत कम है, जब भी इंपोर्टमेंट के लिए दीगर जगहों पर रेलवे अफसरान जाते हैं तो पुलिस की नफरी बहुत कम होती है, जिसकी वजह से भगवान का सामना करना पड़ता है। तो रेलवे पुलिस के हवाले से बताइए कि नफरी जहां पर खुला है उसको आप दूर कर रहे हैं। सर इसके साथ एक सवाल और भी जोड़ी है कि अरबों रुपये की जरूरतों पर कब्जा होता रहा है, अभी जो रेल टावर पर कब्जा हुआ इसका फैसला आ गया, उसकी जो रिहाइश की जरूरत है बुकिंग कराएगी लाखों करोड़ रुपए की, उनका क्या बनेगा? जो कह रहे हैं कि रिहायशी आय भी मिल रही है उनका क्या बनेगा? और पुलिस जो है कब्जा कराने से पहले उनकी जिम्मेदारी भी करती है और जो फाउंडेशन होता है तो इसका इसका जवाब जो है मैं बिल्कुल इस तरह दूँ। ये दोनों का सारा बहुत ही जवाब है। इसका जवाब ये है खासकर इस किस्म के जो नाजायज कब्जे जो है हमारा मुद्दे कहता हूं कि सरकारी अफसर मिनिस्टर जो पोलिटिकल हायर की है, मिनिस्टर से मिलाज पोलिटिकल हायर की है और रेलवे पुलिस मिलने के बगैर तीनों के मिलने के बगैर कब्जा नहीं हो सकता। ये बिल्कुल इस तरह है कि जिस तरह आप चोरी की गाड़ी किसी ने खरीदी है, चोरी की गाड़ी जब पकड़ी जाएगी असली मालिक जो है अपनी गाड़ी ले जाएगा और जिस जिसने भी पैसा खर्च किया है वो सारा जो है इंशाल्लाह ताला हाथ लगते रहेगा। पाकिस्तान की रेलवे की जमीन का एक एक इंच मैं उसका इमानतदार हूं। ये जिम्मेदारी मुझे मेरे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने दी है। इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कब्जा माफिया का नाका बंद करूंगा। पुलिस का जहां तक तबक है इसी पुलिस से मैं काम लूंगा। मैं आदमी नहीं लेकर आने वाला, मैं रेलवे में भर्ती करने वाला हूं, मैं पुलिस में भर्ती करने वाला हूं। हम इंशाल्लाह ताला इनकी तनख्वाहें देख के, उनको रिवार्ड देख के, उनकी बेहतर अकोमोडेशन करके, बेहतर सहूलतें देकर, बेहतर ट्रांसपोर्ट देकर, इनको इज्जत देकर, प्यार देकर इन्हीं लोगों से इंशाल्लाह ताला काम करेंगे। कल मैं शाबाश देता हूं अपनी रेलवे की पुलिस को। मुझे सियासी बात नहीं करनी चाहिए लेकिन सिंह पुलिस बाकायदा तौर पर कहता हूं कि नाजायज कब्जा कराने में रेलवे की पुलिस से ज्यादा सिंध की पुलिस जो इसके अंदर शामिल थी
और खुदा ताला का शुक्र है। फिर मैं कहता हूं कि अगर ऊपर बंदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसका अगर न हो, इन जमीनों को इस माफिया से, जो बड़े बड़े माफिया छुड़ाना ये कोई आसान नहीं है। इसलिए रेलवे क्या, रेलवे का मिनिस्टर आपको मिनिस्टर ये कह रहा है कि मैं सलाम पेश करता हूं रेलवे की पुलिस को, मैं सलाम पेश करता हूं अपने रेलवे के अफसरान को जिन्होंने अपनी जान की परवाह नहीं की, जिनके ऊपर पथराव हो रहा था, और मैं सलाम पेश करता हूं अपनी स्टेब्लिशमेंट को कि जिन्होंने पीछे से जो घर हलाई और जिसकी वजह से मुल्क की प्रॉपर्टी किसी आम आदमी की प्रॉपर्टी नहीं बनी, और इंशाल्लाह ताला उसको वादीदार कराएंगे। सर देखें, इसके लिए हम प्रोग्राम बना रहे हैं। एक बात तो यह ना कि काला पुल के ऊपर जो हमारी कालीनी है, वो कालीनी जिस हालत के अंदर है, मेरा ख्याल है मुझे ध्यान करना जो इसलिए इमरान खान ने हमेशा कहा है कि हमारा जब 5 साल पूरे हो जाएंगे तो अगर गरीब वर्कर जो है उसकी जिंदगी के अंदर हम कोई चेंज लेके आ गए तो इंशाल्लाह तला वो कुछ थी। इसलिए आखिरी सवाल जी, देखिए ये बुनियादी बात है कि जिस तरीके से ये हाउसिंग सोसाइटी का एक पूरा ग्रोह माफिया जो है जो डेवलप किया है, उसके अंदर हमारा इतना रोल है नहीं। मैं उसको देख रहा हूं, अभी जो है मोहम्मद साहब से गाड़ी में मैंने बात की है कि उसको किस तरीके से उनके ऊपर कंट्रोल किया जाए, लेकिन बात यह है कि अब वो सूबाई हुकूमत के, और सूबाई हुकूमत आपको पता है कि मतलब मुझे ये नहीं कहना चाहिए, तो अगर आपने लोगों को अगले लोगों की बात ए सी सजा देंगे इंशाल्लाह तला की तरीके याद करेंगे। इसलिए मेहरबानी करके मुझे बताएं कौन सा असर इसके अंदर शामिल है, मैं खुद भी कर रहा हूं, मुझे बताएं करें इंशाल्लाह।